अरे गया गया। देखो हाँ इधर आओ। क्या करेंगे यार देर में कुछ फायदा नहीं। तुम खाली फोटो लो कि ये गाड़ी जा रहा है मुझे पता चले, कितना लॉस हुआ मुझे पता चले, है ना। अच्छा फोटो लो कितना लॉस हुआ पता चले। प्लीज ये वीडियो ना ऊपर आ गया। This car is also going. This is Gagan? हाँ गगन No. My car is also. ये किसका है? मेरा है क्या क्या कर सकते हैं यार? Can't do anything. गया. What can you do? You can't do anything. अरे बाइक तो शायद हम लोग का बह गया है, गेट टूट गया। गेट टूट गया। इसमें तो बाइक को खींच के लेके चला जाएगा। बाइक में कार is going. बाइक ठीक। ये तेल मूंगी बस समझो। आज कट कर तू देना पहला। ये सब उड़ाना ले लेके ले पूरा भरेला ब्रिज दिख नहीं रहा है। ये सब दिख रहा है, रोड दिख रहा है, वो रोड नहीं दिख रहा है। तो गाड़ी चल दे फक्त। अभी वाला निकाल, अभी वाला राउंड निकाल। इधर पे तो ब्रिज के ऊपर से पानी जा रहा है, एकदम ऊपर से जा रहा है। फ्लावर में खड़ा है, सामने वाले पे गाड़ी कर रहे हैं। हाँ पानी ब्रिज के ऊपर जा रहा है। चल बाय। लैंडलाइन चालू है, लैंडलाइन पर। पानी बढ़ रहा है, पानी बढ़ रहा है।